लुधियाना से विशेष रूप से सम्यक महासम्मेलन द्वितीय में अपने संगीत का जादू बिखेरा हमारे भाई परवीन बरसी जी ने। परवीन बरसी, आप इतने सालों से गायन के क्षेत्र में हैं, प्यार मोहब्बत और सम्मान की कविताएं गाते गाते आप विद्रोह की कविता गाने लगे। आज आपके गीतों में विद्रोह झलका, क्या कारण है उसका? सबसे पहले तो सर मैं आपका स्वागत करता हूं कि आपने मुझे दुनिया के सामने दिखाने के लिए, आपने मेरी बातें सबको दिखाने के लिए आपने ये कार्यक्रम रखा, या फिर मैं कहूं कि मेरा इंटरव्यू लिया या फिर आशीर्वाद दिया, धन्यवाद आपका। और दूसरा, मैं सभी संत महापुरुषों को नमन करना चाहता हूं और कहने चला हूं साथियों, पहले जब सर मुझे बाबा साहब की या हमारे संत महापुरुषों की विचारधारा का मालूम नहीं था, तो मैं प्यार मोहब्बत के, इंजॉयमेंट के या फिर जैसे प्रकृति के गीत गाता था। मैं हिंदू धर्म के देव देवताओं के भी गीत गाता था। लेकिन जैसे ही मैंने तथागत बुद्ध को, बाबा साहब अम्बेडकर को, कबीर साहब को, ज्योतिबा फुले को पढ़ा और जाना कि मेरा रास्ता गलत है, तब मैंने सच्चाई को जानकर, और विद्रोह इसलिए क्योंकि जो व्यवस्था है वो मनु के द्वारा तैयार की व्यवस्था यहाँ के शासन और प्रशासन लागू करना चाहते हैं, और हम मानवता को और सच्चाई को स्थापित करना चाहते हैं, तो हमें विद्रोह करना ही करना पड़ेगा जी। इसलिए हमारे गीतों के अंदर, हमारी बातों के अंदर विद्रोह लगता है सबको, लेकिन हम मानवता, एकता और भारतीय अखंडता के लिए बात करते हैं। लेकिन समाज उसको दूसरे तरीके से नाम देता है। सर, ये समाज की सोच है। हमारी जो मांग है, ऐसा चाहूँ राज में मिले सभी को अन्न, छोटे बड़े सब संबसे रविदास रहे प्रसन्न। चाहे कबीर साहिब की बात हो, चाहे साहब काशीराम की बात हो, चाहे बाबा साहब अम्बेडकर भारतीय संविधान की बात हो, वो सबको इक्वलिटी देते हैं, सबको मानवता देते हैं, उनको बराबरी देते हैं। लेकिन ये मनवादी लोग नहीं चाहते कि किसी प्रकार से भारत अखंडता में जिए, एकता में जिए। साथियों, यहाँ मैं बताना चाहूंगा कि दलितों पर हो रहे अत्याचार की तरफ परवीन बरसी जी की जो गीत था, उसने पूरा इशारा किया कि दलितों पर जो अत्याचार हो रहे हैं। परवीन, मैं गलत तो नहीं कह रहा हूँ? नहीं, बिल्कुल सर, आप सही कह रहे हैं, क्योंकि मैंने अभी गीत गाया कि मेरी कौम के वीर जवानों तो जो इकट्ठे रहे, क्योंकि मैं आह्वान करना चाहता हूं कि साथियों, हमारे समाज के ऊपर समय समय पर बहुत बहानेबाजी करके, कोई आलम लगा करके हमारे घर जला दिए जाते हैं, हाथ काट दिए जाते हैं, अपने अपमानित किया जाता है। इसका एक ही निवारण है कि सर्व समाज को शिक्षित होना पड़ेगा, और हमारे समाज को अपने हकों के लिए जागरूक और इकट्ठा होना पड़ेगा। जब तक हम इकट्ठे नहीं होंगे, तब तक हम अलग थलग पिटते रहेंगे, अत्याचार होते रहेंगे। तो सभी से मैंने आह्वान किया है कि ये युवाओं का काम है, ये क्रांति युवाओं की है। इसलिए युवाओं से बोला कि युवाओं, आप सभी साथी इकट्ठे होकर के मानवता के लिए, भारतीय संविधान के लिए, बाबा साहब अम्बेडकर की विचारधारा के लिए काम करें। साथियों, हमारे साथ थे परवीन बरसी जी, जो आज राजस्थान के कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए आज विशेष तौर से दौसा आए, और इन्होंने अपने गीतों के माध्यम से हमारे युवाओं को संदेश दिया। जय हिंद। साथियों, इसी कड़ी में हमारे साथ दिल्ली से आए श्याम भंडारी जी। सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद दूंगा, आई हुई सारी जनता का धन्यवाद दूंगा। मैं छोटा सा अपना परिचय दे दूं। श्याम भंडारी, छोटा सा भीम सैनिक हूँ, स्वाभिमान संघ का पूर्व राष्ट्रीय संयोजक हूँ, यूथ फॉर बुद्धिस्ट का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हूँ, एक कोशिश हेल्थ एंड एजुकेशन सोसाइटी का अध्यक्ष हूँ, और युवा संघर्ष समिति का संयोजक हूँ। ऐसे प्रोग्रामों की आवश्यकता बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ गई है, क्योंकि ये जो आज मिशन चल रहा है, जो आज जागृति आ रही है, ये इन प्रोग्रामों के जरिए आ रही है। यहाँ पर हमारे बुद्धिजीवी शांति स्वरूप बोध जी जैसे, इंदु चौधरी जी जैसे बड़े बड़े वक्ता हमारे पास यहाँ आते हैं, हमें अच्छी अच्छी बातें बताते हैं। और हमारे यहाँ पे जब कलाकार आते हैं, राजू भारती जी, राहुल नागपाल जी, शशि भूषण जी, परवीन बरसी जी, संजू आरजे जी, इतने अच्छे कलाकार जब अपनी भाषा से जब जोश भरते हैं, और उस जोश का ऐसा होता है कि चारों तरफ एक जोश पैदा होता है, और वो युवाओं में आज आप यहाँ हजारों की संख्या में जो लोग हैं, ये उसका प्रमाण है। इस सफल आयोजन का सबसे बड़ा कामयाब है। तो इसकी जरूरत इसलिए पड़ रही है क्योंकि अब हमें, ये 21वीं सदी है, बाबा साहब की सदी है, और इसमें कोई दो राय नहीं है कि अब हमें वो एकता रखनी है, इकट्ठे अंगूरों की तरह होकर हमें अपनी कीमत बढ़ानी है, और जो बाबा साहब का सपना था उसे पहुंचाना ही है, उस मुकाम पे पहुंचाना है जो बाबा साहब का सपना था। मैंने एक प्रण किया है कि बाबा साहब को घर घर पहुंचाऊंगा, और इसका पूरी तरह से ये आयोजन है, इसमें सब लोगों का सहयोग है, हमारे जितने भी हमारे
संगठन है और हमारे जितने कलाकार हैं, जितने बुद्धिजीवी हैं, सभी लोगों का इसमें बहुत बड़ा योगदान है। और ये बहुत ही जरूरी चीजें हैं। आप ये आज जो संख्या देख रहे हैं महिलाओं की और हमारे जो युवा साथियों की, इतने हजारों की संख्या में जो यहाँ हैं आज, ये इसका प्रमाण है कि इसकी नितांत जरूरत है और बहुत ज्यादा जरूरत है और ऐसा होता रहना चाहिए। हर गांव, हर शहर, हर गली मोहल्ले में होना चाहिए। कहीं ना कहीं आपका इशारा सहारनपुर जो दलितों पर हुए अत्याचार हैं, उनके घर जो जलाए गए, उस तरफ जाता है। मेरा जो इंडिकेशन है या मेरा इशारा जो जा रहा है वो बहुजन क्रांति की तरफ जा रहा है। मेरा जो सहारनपुर की घटना हुई उसको मैं चश्मदीद नहीं हूं, लेकिन मैं जब देख के आया हूं तो मेरे आंसू ऐसे आए हैं जो मैं बयां नहीं कर सकता ऐसा दुख। लेकिन मेरा इंडिकेशन उधर नहीं है, मेरा इंडिकेशन है उस सामाजिक क्रांति को करने का। उस सामाजिक क्रांति की जरूरत है जो आज हमारे घर जलाए गए हैं, ऐसे दोबारा भविष्य में ना जलाए जाएं। हमें उस तरह से स्ट्रांग होना पड़ेगा, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, राजनीतिक तौर से, हर तरीके से हमें कामयाब होना पड़ेगा और ये चीजें जरूरी हैं। हमें ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है और मैं खुले इस मंच पे कहता हूं कि युवाओं, अब हो जाओ इकट्ठे, हो जाओ तैयार। किसी की मजाल है जो हम पर अत्याचार करे। हमें भी सामाजिक इस संविधान के द्वारा, बाबा साहब के संविधान के द्वारा आज हमें समानता का अधिकार है और हम समान हैं, हर जगह से समान है। साथियों, श्याम भंडारी जी का वक्तव्य स्पष्ट इस तरफ हमें संदेश देता है कि देश के युवाओं को, बहुजन युवाओं को एक साथ जुड़ जाना चाहिए उन पर हो रहे अत्याचारों को रोकने के लिए। सर बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत स्वागत आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने आज यहाँ आकर जो अपना फर्ज निभाया और जो आज आपने यहाँ पर जो हमें मतलब बहुत बड़ा जो हमें दिया है, मैं समता आवाज़ टीवी का बहुत बहुत शुक्रिया, पूरी टीम का शुक्रिया करता हूँ। और ये हमारा मीडिया आप ही तो हैं, हमारा मीडिया है कहाँ, तो हमें आपके लिए शुभकामनाएं हैं और हम आपके साथ तन मन धन से हैं पूरी तरह से। तो इसलिए मैं चाहूँगा कि आपका बहुत बहुत धन्यवाद, पूरे कलाकारों का, जितने भी आए हैं हमारे यहाँ आयोजक में और जितने मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, मैं सभी का धन्यवाद, सभी का अभिनंदन करता हूँ और सभी को स्वाभिमानी और क्रांतिकारी जय भीम।